देख रही हो मेरी निंजा टेक्निक? हाँ दिख ही रही है वो तो। चल भाई पहुंच जा रमेश भाई के पास। ऐसी की तैसी। ये क्या है? दारू टिकाना है आज। ये क्या है दिखाओ। अरे गिर क्यों गए तुम? इधर दिखाओ मेरे को। दारू टिकाना है? क्या है ये सब? अरे यार ये रमेश भाई आए नहीं अभी तक। दारू ठंडी हो जाएगी। फोन लगाता हूँ, क्या नाटक है। अबे ये किसका फोन आ रहा है? हाँ देखती हूँ, रुको जरा। किसका फोन आ रहा है? अच्छा तुम्हारे दारू वाले दोस्त का फोन आ रहा है। अभी बताती हूँ इसको मैं। ले बेटा। इसकी जात का पैदा, ये कैसी आवाज थी? जाके देखता हूँ यार क्या हो रहा है। अरे यार ये भाभी ने तो रमेश भाई को बांध के रख दिया। अब भाभी को उल्लू बनाना ही पड़ेगा। अभी बनाता हूँ मैं इनके लिए नकली पेंटिंग और धब्बा लगा के दे दूंगा गिफ्ट। भाभी जैसे खुश हुए रमेश भाई को छोड़ देगी। बस धब्बा लगाना बाकी है अब। बहुत बढ़िया। चलो भाई अपना काम तो हो गया आज। ये लो भाभी, मैं आपके लिए महंगी वाली पेंटिंग लेके आया हूँ, बस आप भैया को छोड़ दो।